रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है, फिट फाट है? नए आने वाले दोस्त ज़रा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करें। ये देखें जी, आज 2 कबूतर पकड़े हमने उस्ताद तारिक की छत पे से। ये देखें जी माशाल्लाह, ये कबूतर ये रंग लगे हुए हैं, 2 रंग डबल लगे हुए हैं। एक ये है, लेकिन कोई मोर शोर कोई नहीं है कबूतर की। ये देखें आँख, माशाल्लाह 2 कबूतर बहुत अच्छे पकड़े हमने। ये देखें जी, ये आपको देखा धूम चेक करवाएं जी। ये देखा धूम, ये कबूतर, ये पंजे हैं। आज दरअसल आपको पूरा शौक करवाएंगे जी। आज बच्चा हमारे साथ है जो वीडियो बना रहा है। ये देखें, ये दूसरा कबूतर, ये बच्चा ही है, पट्ठा है। ये देखें माशाल्लाह कैसा है, इसके पर देखें माशाल्लाह कैसे अच्छे हैं। पर ये भी देखें माशाल्लाह कितने अच्छे हैं, किसी ने उड़ाने के लिए छोड़ा है माशाल्लाह। ये डबल रंग है ये भी, लेकिन ये पूछल फूछल साफ़ है इसकी, बिल्कुल कोई इसमें नहीं है। ये देखें, ये भी देखें ज़रा। ले जी, ये आपको अब आँख का शौक करवाएं इसकी। ये देखें, ये देखें, ये वहाँ दूसरी आँख, और ये इसके पंजे हैं। और ये इसके कलर हैं, ये देखें 2 जी। ये माशाल्लाह 2 कलर, दोनों ही बड़े अच्छे कबूतर पकड़े हैं। ये देखें जी, ये माशाल्लाह ये पूरा, ये देखें ये 2 पकड़े हैं जी आज, बड़े अच्छे कबूतर पकड़े हैं जी आज दोनों माशाल्लाह जी। चलें जी, नए आने वाले दोस्त ज़रा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करें।